बता दूंगा। फिर वो ये जो पेन है ना, ये पेन चले जाएगा। यहाँ पे नहीं है, एक शोल्डर अंदर में कहीं है। हाँ, अंदर मसल पेन है जो, वो चले जाएगा। आपका जो बोन का एडजस्टमेंट है वो सही है, ये मसल पेन है, ये मसल पेन चले जाएगा आपका। और कहीं पर? और तो कहीं पर नहीं कुछ। वही मेरा बैक का जो था, हाँ उसका बस स्क्वायर का था। ठीक है, और तो कुछ है नहीं खास। अभी आपको पहले से जो आपका जो कंप्रेशन था, जो टूटे था, रिलैक्स लग रहा है क्योंकि फिर भी कितना परसेंटेज आपको रिलैक्स लग रहा है? 40% लग रहा है। 40% लग रहा है, 60% है अंदर 60%, यानी और एक सीटिंग आपको जरूरत है। ठीक है, थैंक यू।